हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप। आपका भाई आपके लिए एक सुपर वीडियो लेकर आया है। क्या दोस्तों आपके घर में भी इस तरह की मटर पड़ा हुआ है? तो दोस्तों आप उसे उठाओ और आज ही ठीक करो इस वीडियो को देखकर। इस वीडियो में इसी तरह की मटर रिपेयर करना सिखाऊंगा। तो दोस्तों चलिए आज की ये वीडियो मज़े से स्टार्ट कर रहा हूँ। तो दोस्तों इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल SKT टेक्नोलॉजी लैब को सब्सक्राइब कर सकते हो और इस वीडियो को लाइक भी कर देना अगर वीडियो यूज़फुल हुआ तो दोस्तों मैं मिलता हूँ ऐसे ही और एक न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।